उर्दू के चाहने वालों को अब्दुल रऊफ सिद्दीकी का आदाब। वेलकम टू आवर पॉडकास्ट। मैं शायर तो नहीं। हमारे आज के नौशा हैं हसन कमाल साहब। हसन कमाल साहब का ताल्लुक दबिस्तान लखनऊ से है, जहां जर्रे जर्रे में शायरी बसा करती है। कमाल साहब बचपन से ही शेर कहते थे। उनके स्कूल में एक तरह ही मुशायरे का इंतखाब किया गया था, जिसका मिसरा था, जो आदमी के काम ना आए वो आदमी क्या है। ये कोई छोटा मुशायरा नहीं था, इसमें उस दौर के बड़े शायर जैसे जोश मलिहाबादी, जिगर मुरादाबादी हिस्सा ले रहे थे। कमाल साहब ने भी डरते डरते गज़ल लिखी और बड़े एहतराम से अपने हेडमास्टर साहब के पास गए और दिखाया कि साहब, इस मिसरे पर मैंने भी एक गज़ल लिखी है। तो हेडमास्टर साहब ने उसकी कुछ इसलाह की और एक शेर उनको बहुत पसंद आया और उनकी हौसला अफजाई की, और उस मुशायरे में स्कूल के एक छोटे से बच्चे को भी दीगर शोहराओं के साथ पढ़वाया। उनका एक शेर लोगों को बहुत पसंद आया। उसके एवज में किसी ने कमाल साहब को एक फाउंटेन पेन भी तोहफे में दिया। तो चलिए वो शेर सुनते हैं। खुदा की याद तो हर खासो आम करता है, खुदा की याद तो हर खासो आम करता है, लगन दिल में ना हो जिसकी वो बंदगी क्या है। वही छोटा सा लड़का बड़ा होकर एक बेहतरीन सहाफ़ी और मकबूल शायर बना। बॉलीवुड में एक नगमा निगार की हैसियत से भी बहुत शोहरत हासिल की। उनके दामन में कई सुपरहिट गीत हैं। सेवेंटीज में इमरजेंसी के खिलाफ कमाल साहब का एक शेर सुनिए। यकीन टूट चुका है गुमान बाकी है, यकीन टूट चुका है गुमान बाकी है, हमारे सर पे अभी आसमान बाकी है। ये इमरजेंसी के टाइम का शेर है, पर अब भी फिट बैठता है। उनके बचपन का एक और वाकिया सुनिए। उनके नाना हजरत का हुक्म था कि रोज सुबह उनकी नानी साहिबा को अखबार की सुर्खियां पढ़कर सुनाएं, और जो खबर नानी कहे उसे उसका पूरा मज़मून पढ़कर सुनाएं। ऐसे उन्हें खबरें पढ़ने का चस्का लगा और सहाफ़त की बुनियाद पड़ी। कमाल साहब ने कॉलेज के ज़माने में साहिर लुधियानवी की किताब परछाइयां मुँह ज़बानी याद कर ली थी। एक बार लखनऊ में एक मुशायरे को साहिर साहब को भी बुलाया गया। कमाल साहब ने कहा कि मैं जाऊंगा अपने पसंदीदा शायर साहिर साहब को स्टेशन से लेने के लिए। उन्होंने साहिर साहब को पिक किया और कहा, मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूं। उन्होंने साहिर साहब को कुछ गज़लें सुनाई। सुनकर साहिर साहब ने कहा, नौजवान, मेरी गज़लों को तुम मुझसे भी अच्छा पढ़ते हो, ऐसा करो कल मुशायरा तुम ही पढ़ लो मेरी जगह। एक गजल से शुरू करता हूं। सबकी बिगड़ी को बनाने निकले, सबकी बिगड़ी को बनाने निकले, यार हम तुम भी दीवाने निकले। सबकी बिगड़ी को बनाने निकले, यार हम तुम भी दीवाने निकले। धूल है रेत है सहरा है यहाँ, धूल है रेत है सहरा है यहाँ, हम कहाँ प्यास बुझाने निकले। इतनी रौनक है कि जी डूबता है, इतनी रौनक है कि जी डूबता है, शहर में खाक उड़ाने निकले। इन अंधेरों में किरण जब ढूंढी, सबके हंसने के बहाने निकले। कोई तो चीज नई मिल जाती, कोई तो चीज़ नई मिल जाती, दर्द भी सदियों पुराने निकले, दर्द भी सदियों पुराने निकले। चांद को रात में मौत आई थी,
लाश हम दिन को उठाने निकले। उम्र बर्बाद यूं ही कर दी हसन, उम्र बर्बाद यूं ही कर दी हसन, ख्वाब भी कितने सुहाने निकले, ख्वाब भी कितने सुहाने निकले। एक नई गजल सुनिए। इस गजल की जमीन मुश्तर खैराबादी की गजल से ली गई है। मुश्तर खैराबादी का शेर सुनिए। इलाजे दर्द दिल तुमसे मसीहा हो नहीं सकता, इलाजे दर्द दिल तुमसे मसीहा हो नहीं सकता, तुम अच्छा कर नहीं सकते मैं अच्छा हो नहीं सकता। उसी मीटर में कमाल साहब ने ये गजल कही है, सुनिए। अभी चुप हैं रहेंगे चुप हमेशा हो नहीं सकता, अभी चुप हैं रहेंगे चुप हमेशा हो नहीं सकता, हमारा यार भी वाकिफ है ऐसा हो नहीं सकता, हमारे उसके दरमियाँ एक जंग जारी है, हमारे उसके दरमियाँ एक जंग जारी है, वो सजदा चाहता है हमसे सजदा हो नहीं सकता, हमारे और उसके दरमियाँ एक जंग जारी है, वो सजदा चाहता है हमसे सजदा हो नहीं सकता, जो अपने नाज बरदारों से आंखें फेर लेता हो, जो अपने नाज बरदारों से आंखें फेर लेता हो, वो तोता चश्म दुनिया में किसी का हो नहीं सकता, बदल ले भेस चाहे लहजा अपना खुशनुमा कर ले, बदल ले भेस चाहे लहजा अपना खुशनुमा कर ले, जो खातिल रह चुका हो वो मसीहा हो नहीं सकता, बदल ले भेस चाहे लहजा अपना खुशनुमा कर ले, जो खातिल रह चुका हो वो मसीहा हो नहीं सकता, करम वो कर नहीं सकता हसन उम्मीद क्यों रखें, करम वो कर नहीं सकता हसन उम्मीद क्यों रखें, सितम जो हो चुका उससे ज्यादा हो नहीं सकता, अभी चुप हैं रहेंगे चुप हमेशा हो नहीं सकता, हमारा यार भी वाकिफ है ऐसा हो नहीं सकता। दोस्तों, अब जो गज़ल शुरू करने जा रहा हूँ, मुझे यकीन है आपने ये गज़ल सुनी होगी, पर शायद ये नहीं जानते हों कि हसन कमाल साहब ने इसे लिखा है। चलिए तवज्जो चाहूँगा। किसी नज़र को तेरा इंतज़ार आज भी है, किसी नज़र को तेरा इंतज़ार आज भी है, कहाँ हो तुम कि ये दिल बेकरार आज भी है, वो वादियाँ वो फिजाएँ कि हम मिले थे जहाँ, वो वादियाँ वो फिजाएँ कि हम मिले थे जहाँ, मेरी वफा का वहीं पर मज़ार आज भी है, न जाने देख क्यों उनको ये हुआ एहसास, न जाने देख क्यों उनको ये हुआ एहसास, कि मेरे दिल पे उन्हें इख्तियार आज भी है, न जाने देख के क्यों उनको ये हुआ एहसास कि मेरे दिल पे उन्हें इख्तियार आज भी है, वो प्यार जिसके लिए हमने छोड़ दी दुनिया, वो प्यार जिसके लिए हमने छोड़ दी दुनिया, वफा की राह में घायल वो प्यार आज भी है, वफा की राह में घायल वो प्यार आज भी है, यकीन नहीं है मगर आज भी ये लगता है, यकीन नहीं है मगर आज भी ये लगता है, मेरी तलाश में शायद बहार आज भी है, मेरी तलाश में शायद बहार आज भी है, न पूछ कितने मोहब्बत के जख्म खाए हैं, न पूछ कितने मोहब्बत के जख्म खाए हैं, कि जिनको सोच के दिल सौगवार आज भी है, किसी नज़र को तेरा इंतज़ार आज भी है, कहाँ हो तुम कि ये दिल बेकरार आज भी है। दोस्तों, कमाल साहब की एक सुपरहिट मूवी जो 80s में आई थी, उसका नाम निकाह था, उसकी एक गज़ल सुनिए। अभी अलविदा मत कहो दोस्तों, न जाने फिर कहाँ मुलाकात हो, न जाने फिर कहाँ मुलाकात हो, क्योंकि बीते हुए लम्हों
की कसक साथ तो होगी, बीते हुए लम्हों की कसक साथ तो होगी, ख्वाबों ही में हो चाहे मुलाकात तो होगी। ये प्यार में डूबी हुई रंगीन फिजाएं, ये चेहरे ये नजरें ये जवां रुत ये हवाएं, हम जाएं कहीं इनकी महक साथ तो होगी, बीते हुए लम्हों की कसक साथ तो होगी, ख्वाबों ही में हो चाहे मुलाकात तो होगी। फूलों की तरह दिल में बसाए हुए रखना, यादों के चरागों को जलाए हुए रखना, लंबा है सफर इसमें कहीं रात तो होगी, लंबा है सफर इसमें कहीं रात तो होगी, ख्वाबों ही में हो चाहे मुलाकात तो होगी, बीते हुए लम्हों की कसक साथ तो होगी। ये साथ गुजारे हुए लम्हात की दौलत, जज्बात की दौलत, ये ख्यालात की दौलत, कुछ पास न हो पास ये सौगात तो होगी, बीते हुए लम्हों की कसक साथ तो होगी, ख्वाबों ही में हो चाहे मुलाकात तो होगी। दोस्तों, अगली नज़्म मेरी फेवरेट नज़्म है। कमाल साहब ने इसे मलाला यूसुफ़ज़ई के ऊपर लिखा है। इस नज़्म का उन्वान है मलाला का उजाला। वो जो तेरे दर पे जान थे, जो हरीफ अमन अमान थे, तुझे कत्ल करने जो आए थे, जो थे अपने फिर भी पराए थे, उन्हें शायद इसकी खबर न थी, उन्हें शायद इसका पता न था, तेरा खुदा तेरे साथ था, तेरे सर पे इल्म का हाथ था, तेरे हाथ में जो किताब थी वही उनके सर पे अजाब थी, वही हर सितम का सबब भी थी, वही हर सितम का जवाब थी, तेरे खून के खतरे जहां गिरे वहीं फूल खिल के महक उठे, तेरे तन पे जख्म जो आए थे वही चराग बन के दमक उठे, ये सवात में जो उजाला है बस उसी का नाम मलाला है। मेरी दुआ के खुदा करे तेरी ये दुआ भी कबूल हो, कि हर एक बच्चे की आंख में तेरे ख्वाब सा कोई ख्वाब हो, हर एक बच्चे के हाथ में कोई नन्ही मुन्नी किताब हो, हर एक बच्चे के हाथ में कोई नन्ही मुन्नी किताब हो, ये सवात में जो उजाला है बस उसी का नाम मलाला है, बस उसी का नाम मलाला है। दोस्तों, अगली गजल में उर्दू और हिंदी का संगम है, जैसे गंगा जमनी तहजीब। चलिए शुरू करता हूँ, तवज्जो चाहूँगा। कल ख्वाब में देखा सखी मैंने पिया का गांव रे, कल ख्वाब में देखा सखी मैंने पिया का गांव रे, कांटा वहां का फूल था और धूप जैसे छांव रे, कल ख्वाब में देखा सकी मैंने पिया का गांव रे, कांटा वहां का फूल था और धूप जैसे छांव रे, जो देखना चाहे उन्हें आकर मुझी को देख ले, जो देखना चाहे उन्हें आकर मुझी को देख ले, उनका मेरा एक रूप रे उनका मेरा एक नाव रे, जो देखना चाहे उन्हें आकर मुझी को देख ले, उनका मेरा एक रूप रे उनका मेरा एक नाव रे, है साथ यूं दिन रात का कंगना से जैसे हाथ का, है साथ यूं दिन रात का कंगना से जैसे हाथ का, दिल में उलझा है यूं पायल में जैसे पाँव रे, है साथ यूं दिन रात का कंगना से जैसे हाथ का, दिल में उलझा है यूं पायल में जैसे पाँव रे। मेहंदी में लाली जिस तरह कानों में बाली जिस तरह, मेहंदी में लाली जिस तरह कानों में बाली जिस तरह, जब यूं मिले तो क्या चले दुनिया का हम पे दाव रे, मेहंदी में लाली जिस तरह कानों में बाली जिस तरह, जब यूं मिले तो क्या चले दुनिया का हम पे दाव रे,
सबसे सरल भाषा वही, सबसे मधुर बोली वही, सबसे सरल भाषा वही, सबसे मधुर बोली वही, बोले जो नैना बावरे, समझे जो सैया सांवरे। सबसे सरल भाषा वही, सबसे मधुर बोली वही, बोले जो नैना बावरे, समझे जो सैया सांवरे। हम कब मिले कैसे मिले कोई न जाने भेद ये, हम कब मिले कैसे मिले कोई न जाने भेद ये, थोड़ा बहुत जाने हसन लेकिन वो ठहरा बावरे। हम कब मिले कैसे मिले कोई न जाने भेद ये, थोड़ा बहुत जाने हसन लेकिन वो ठहरा बावरे। एक नई गज़ल शुरू करता हूँ, तवज्जो चाहूँगा। यकीन टूट चुका है गुमान बाकी है, यकीन टूट चुका है गुमान बाकी है, हमारे सर पे अभी आसमां बाकी है। चले तो आए हैं हम ख्वाब से हकीकत तक, चले तो आए हैं हम ख्वाब से हकीकत तक, सफ़र तवील था अब तक थकान बाकी है। उन्हें ये जाम की फरियाद का चलन न रहा, उन्हें ये जाम की फरियाद का चलन न रहा, हमें यकीन की मुँह ज़बान बाकी है। हर एक सम्त से फतराव है मगर अब तक, हर एक सम्त से फतराव है मगर अब तक, लहू लहान परिंदे में जान बाकी है। हर एक सम्त से फतराव है मगर अब तक, लहू लुहान परिंदे में जान बाकी है। फसाना शहर की तामीर का सुनाने को, फसाना शहर की तामीर का सुनाने को, गली की मोड़ पे टूटा मकान बाकी है। मिलाना जो हमें खातिल की आस्तीन पे हसन, मिलाना जो हमें खातिल की आस्तीन पा हसन, उसी लहू का जमी पे निशान बाकी है। मिलाना जो हमें खातिल की आस्तीन पे हसन, उसी लहू का जमी पे निशान बाकी है। साथियों, आज की आखिरी गजल तवज्जो चाहूँगा। इनायत कम मोहब्बत कम वफा कम, इनायत कम मोहब्बत कम वफा कम, मिला सब कुछ हमें लेकिन मिला कम। बड़ी रंगी बेहद खुशनुमा थी, बड़ी रंगी बेहद खुशनुमा थी, तेरी दुनिया में लेकिन जी लगा कम। बड़ी रंगी बेहद खुशनुमा थी, तेरी दुनिया में लेकिन जी लगा कम। तुम अपने गम की तलखी भी मिला दो, तुम अपने गम की तलखी भी मिला दो, शराब जिंदगी में है नशा कम। चलो यूं ही सही हम बेवफा हैं, चलो यूं ही सही हम बेवफा हैं, मगर ए बेवफा तुझसे ज़रा कम। चलो यूं ही सही हम बेवफा हैं, मगर ए बेवफा तुझसे ज़रा कम। गज़ल का मख्ता आ रहा है, तवज्जो चाहूँगा। इसमें ज़िंदगी का फ़लसफ़ा बयां कर दिया गया है, ग़ौर से सुनिए। हसन दुनिया में हमने यूं बसर की, हसन दुनिया में हमने यूं बसर की, अदावत कम शिकायत कम गिला कम, अदावत कम शिकायत कम गिला कम। अगर आपको हमारा पॉडकास्ट पसंद आया हो तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करिएगा। इफ़ यू वॉन्ट टू से समथिंग, यू कैन रीच अस ऑन इंस्टाग्राम @urdu.ghazal। थैंक्स फॉर लिसनिंग। अब्दुल रऊफ सिद्दीकी इजाज़त चाहता है। स्टे सेफ, लव यू ऑल।